सांगितले महेश पण सांगितले काय नको

पुण्यातील करवे नगर परिसरात काही तरुणांच्या एका ग्रुपवर अन्य एका गटानं पाकिस्तानला पाठिंबा देत असल्याचा आरोप करत हल्ला केल्याचा धक्कादायक प्रकार घडलाय पुण्यातील डॉमिनोजच्या बाहेर इंडियन पीपल इन सॉलिडरिटी विथ पॅलेस्टाईन या गटानं निदर्शनं केली होती ज्यावेळी उपस्थित असलेल्यांनी त्यांच्यावर पाकिस्तानला पाठिंबा देत असा आरोप करून निषेध करायला सुरुवात केली अगदी दहा पंधरा मिनिटातच या प्रकरणाला अतिशय हिंसक वळण प्राप्त झालं आणि इंडियन पीपल इन सॉलिडरिटी विथ पॅलेस्टाईनच्या गटातील काही तरुणांना व तरुणींना भर रस्त्यात मारहाण करण्यात आली नेमकं हे प्रकरण काय व आतापर्यंत यातील कोणते तपशील समोर आले आहेत हे आपण या व्हिडिओमधून जाणून घेऊया नमस्कार आपण पाहताय लोकसत्ताला प्राप्त वृत्तानुसार कर्वेनगर इथल्या एका चौकात डॉमिनोज या पिझ्झा शॉप बाहेर इंडियन पीपल विथ सॉलिटेरिटी विथ पॅलेस्टाईन या गटाची निदर्शनं चालू होती पॅलेस्टाईनच्या समर्थनात या गटानं पोस्टर वाटत मोर्चाचं आयोजन केलं होतं शांतपूर्ण पद्धतीत आम्ही आंदोलन करतोय असं या गटातील एका सदस्य तरुणीने सुद्धा सांगितलं मात्र याची माहिती मिळताच काही स्थानिक भाजप कार्यकर्ते त्या घटनास्थळी पोहोचले हे कार्यकर्ते भाजपचे होते असा दावा सुद्धा या तरुणीने केलेला आहे कार्यकर्ते आणि तरुणांमध्ये जोरदार वाद झाला त्यानंतर काही स्थानिकांनी गटावर हल्ला केल्याचं समजतंय कर्वेनगर घटनेत सहभागी असलेल्या एका महिलेने या वादाला उत्तर देत झाल्याप्रकरणी आपली बाजू मांडली तिचं नेमकं म्हणणं काय तेही आपण पाहूया Uh, जैसे कि आपको पता ही है कि कल 10 मई के दिन हमने बी डी एस इन इंडिया और इंडियन पीपल इन Indian इंडियन पीपल इन with Palestine पैलेस्टाइन की तरफ से uh, कल करवे नगर में जो डोमिनोज पिज्ज़ा है जो कि बी डी एस लिस्ट में आता है uh, जिसके 33 थ्री फ्रेंचाइजी है तो उसके बाहर हमने एक पीसफुल uh, प्रचार अभियान चलाया था और uh, लगभग साढ़े पाँच से छः बजे तक का ये अभियान तय हुआ था और उसी समय Uh, हम हम जब भी वो पीसफुल पीसफुल uh, अभियान वहाँ पे कर रहे थे तभी एक पंद्रह लोगों का झुंड वहाँ पे आ जाता है और हमसे सवाल करने लग जाता है और uh, थोड़े ही दस दस मिनट में वो लोग पचास से साठ लोगों को फ़ोन करके बुला लेते हैं और वहाँ पर पचास से साठ लोगों का मॉब तैयार हो जाता है और वो पूरा मॉब हम पे अटैक करता है वो uh, मॉब हम पे इस तरीके से अटैक करता है कि एक क्रिकेट की बैट से लेकर उनके हाथ में जो भी आए पत्थर से लेकर जो भी जो भी चीज़ उनके हाथ में आए उससे हमको वहाँ पे मारने की पूरी कोशिश हो रही थी मतलब हम मरने की कगार पर थे ये स्थिति वहाँ पे पैदा हुई थी ये सारे वीडियोस आप लाइव वीडियोस आप, आप वीडियोस इंडिया के पेज पर भी देख सकते हैं और मतलब ये पूरे मॉब को लीड करने वाले जो लोग थे उसमें से एक महेश पौड़े और सागर धामे जो कि बीजेपी के नेते हैं और मतलब कल की गुंडागर्दी में इन्होंने जो है वो लीड लेने का काम किया था और उसके बाद पुलिस जब वहाँ पर पहुँची तो पुलिस पहुँचने के बाद भी हम पे मार हमको मारा गया है पुलिस के सामने हमको मारा गया है पुलिस के गाड़ी पर बैठने के बाद हमको मारा गया है और इस समय में महिला साथी मतलब मेरी साड़ी फट गई थी और जब ही फिर हम लोग पुलिस स्टेशन पहुँचे और हमने अपनी कंप्लेन दर्ज कराई और उसी समय हमको पुलिस कहने लग गए कि आप अपनी कम्प्लेन पीछे ले, ले लीजिए ये लोग भी आप पे कोई काउंटर एफ़ या फिर काउंटर कोई कंप्लेन नहीं करेंगे पर हम तो वहाँ डटे रहे क्योंकि ये हमारा डेमोक्रेटिक राइट है जो हम लोग एक्सरसाइज कर रहे थे Uh, जहाँ पे जाना एक पीसफुल अभियान uh, का पार्ट होना इट इज़ आर डेमोक्रेटिक राइट और ये डेमोक्रेटिक राइट right पे हल्ला है और uh, इसीलिए हम uh, हमारी कंप्लेन वापस लेने से हमने uh, मना कर दिया तभी उसके बाद भी वहाँ पे पचास से पता नहीं उससे ज़्यादा कई लोग पुलिस स्टेशन के बाहर जमा थे जिसके बाद हमने पुलिस को बोला कि हमारे साथियों को बहुत लगा है उनको मारपीट हुई है और उनकी जो है मेडिकल रिपोर्ट मेडिकल जो टेस्ट है वो की जानी चाहिए तो हमने कहा पुलिस को कि वो हमारे साथ चले क्योंकि इतने बड़े मॉब में हम जा नहीं पाए जा नहीं सकते थे तो इस समय में पुलिस की गाड़ी uh, आके हमको ससून हॉस्पिटल तक लेके गई और वहाँ पे हमको छोड़ दिया कि आप अपनी अपनी जो है ये टेस्ट करा लीजिए एम आप अपने अपने आप करा लीजिए इस पर हमको छोड़ दिया गया और उसके बाद हमने अपनी एम कराई जो भी साथी थे जो रिपोर्ट्स आज हमारे साथ है वहाँ पे हमने एम कराई और लगभग तीन से चार बज गए थे और बहुत देर रात हो गई थी और वापस हम लोग पुलिस चौकी आए आए ये सबमिट करने के लिए और हमारी जो रिपोर्ट है हमने दर्ज कराई है वो लेने के लिए पर वो पुलिस चौकी में कोई था नहीं वहाँ पे एक जमाव था तो हमने सोचा कि इतने रात देर हम वहाँ पर जाना ठीक नहीं है इसके लिए हम लोग वापस मुड़ गए वहाँ से और आज हम लोग मैं यहां पे मारवाडी स्टेशन के बाहर दरम्यान पोलिसांनी या घटनेची गंभीर दखल आहे आणि संबंधितांची चौकशी सुरू पोस्टर काय होता या घटनेला या आंदोलनाला संघटनात्मक पाठिंबा होता का याचा सुद्धा तपास केला जातोय अधिकाऱ्यांनी सांगितलंय की जातीय तणाव निर्माण करणारी कोणतीही कृती पुण्यात खपवून घेतली जाणार नाही अगदी काहीच दिवसांपूर्वी भारत पाकिस्तान तणावाच्या काळात पुण्यातील एका विद्यार्थ्यावर पाकिस्तान जिंदा अहमदाबाद अशी पोस्ट केल्याबद्दल गुन्हा दाखल करण्यात आला होता याच विद्यार्थिनीला तिच्या शैक्षणिक संस्थेतून काढूनही टाकण्यात आलं होतं दरम्यान त्यानंतर अवघ्या काहीच दिवसांमध्ये कर्वे नगर मदली ही घटना पुण्यामध्ये पुन्हा तणावाचं वातावरण निर्माण करते या घटनेचा तपास पुणे पोलीस करत आहेत